तो स्पेशल चेकिंग अमृतसर रेलवे स्टेशन पे हो रही है और ये स्पेशल चेकिंग हर तरह के लिए हो रही है, चाहे वो नशा की बात हो और चाहे वो हथियारों की बात हो। दो अमृतसर चंडीगढ़ इंटरसिटी एक्सप्रेस अमृतसर चलती लुधियाना तो ये शताब्दी एक्सप्रेस में स्पेशल चेकिंग आप देख सकते हैं। तो लाइव अमृतसर पर लाइव तस्वीरें हैं। ये शताब्दी एक्सप्रेस में चेकिंग हो रही है, सरप्राइज चेकिंग है और जैसा कि मीडिया का हुजूम भी आप देख सकते हैं। सर बैग चेक करो। मनु कैमरा ना तो बस इथे सीट पे रख के चेक करा दो। मीडिया का हुजूम और शताब्दी एक्सप्रेस में ये स्पेशल चेकिंग हो रही है। लाइव अमृतसर की लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं। तो ये थी अमृतसर रेलवे स्टेशन पे अमृतसर पुलिस की स्पेशल चेकिंग जीआरपी के साथ मिलकर ये स्पेशल चेकिंग अमृतसर रेलवे स्टेशन पे थी। अब लाइव अमृतसर पे लाइव तस्वीरें देख रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि अमृतसर रेलवे स्टेशन देश के 10 सबसे अति संवेदनशील रेलवे स्टेशनों में एक है। ऐसे में खुफिया रिपोर्ट के बाद आज यहाँ पे सरप्राइज चेकिंग हुई है और सरप्राइज चेकिंग में आपने देख लिया मुँह बोलती तस्वीरें आपको केवल लाइव अमृतसर में मिल सकती थी। ये लाइव अमृतसर की स्पेशल रिपोर्ट थी और आप देख रहे हैं लल्लू हिंदुस्तानी को लाइव अमृतसर में। तो ये अमृतसर रेलवे स्टेशन और शताब्दी की चेकिंग आपने आंखों देखा हाल। और सबसे बड़ी बात कि ना ऑडिट ना कट ओनली सच। तो लल्लू हिंदुस्तानी की स्पेशल रिपोर्ट। जय हिंद जय भारत।